ये है दुनिया का सबसे बड़ा फूल जो कुदरत ने आपकी एक्स को देने के लिए बनाया है, क्योंकि इसकी खुशबू बिल्कुल 17 दिन पहले मरे हुए इंसान जैसी होती है। साइज में ये 1 मीटर चौड़ा और इसका वजन लगभग 10 किलो होता है, यानी कि मेरे दोस्त एक छोटे कुत्ते की बराबर। लेकिन सबसे कमाल की बात यह है कि इसकी कोई भी जड़ यानी कि रूट्स नहीं होती। इसके बीज एक लकड़ी की बेल से चिपक जाते हैं और उसी पौधे से अपना खाना और न्यूट्रिशंस चूसते रहते हैं और ऐसे बॉल की तरह बड़ा होता रहता है। फिर धड़ देसी फटके खिलता है ये बदबूदार फूल जिसका नाम है राफ्लेसिया आर्नोल्डी।